الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم आज २९ जिलहज है आज हो सकता है मगरब के बाद जो इस्लामी नियासाल है मुहरम उसका आगाज़ हो जाए और यकमुहरम जो है इसकी बहुत सारे फ़जाइल हैं और यकमुहरम के काफ़ी सारे वज़ाइफ़ हैं उनमें से एक वजीफ़ा भी मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ अक्सर लोगों को कोई परेशानी होती है किसी के ऊपर कहते हैं जी जादू हो गया कोई कहता है जी जिस्मानी बंदिश हो गई है कोई जी अदावत है नफ़रत है नज़र बद है में बंदिश है कारोबारी बंदिश है औलाद की बंदिश है इस तरह के मामलत होते हैं अच्छा इसी तरह मियाँ बीवी में ना चाकियाँ हैं या घर में अदावत का मामला है तावीज़ कर दिए किसी ने इन जैसे मसलों के लिए यकम हराम का एक ख़ास अमल है जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ इसको ज़ैनशीन कर लीजिए और ख़ुद भी इस पर अमल कीजिए और अपने दोस्त अहबाब अच्छा, जिन जिन को ये जो परेशानियाँ मैंने बयान की हैं इनमें से कोई हो तो उनको भी ये दीजिए आम अहबाब अच्छा जो हैं वो भी अपनी हिफाजत के लिए कर सकते हैं बहुत सारे वज़ाइफ़ हैं उनमें से एक वजीफ़ा ये भी है बुज़ुर्गों की तरफ़ से ये अमल मिला हुआ है कि अव्वलाखिर दुर्द पक पढ़िएल्लाहम्मद सल्लम फिर آيه الكرسي 360 بار 360 الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي وسع كرسيه السماوات والأرض ولا حِفظُهُ مَا وهو العلي العظيم कोशिश करके किसी सही कारी साहब को जो सही तरीके से कुरान पाक को पढ़ सकते हैं उनको एक बार सुना लीजिए और 360 बार यकम मुहर्रम हराम को ये पढ़नी मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कब पढ़नी है इसी तरह या कहारु या कहारु या कहारु 313 बार थ्री वन थ्री तीन सौ तेरह बार आप पढ़िए इसको पढ़ने का तरीका कर ये है कि यकम मुहर्रम हराम को जहर की नमाज के बाद किसी कमरे में अकेले बैठ जाइए अकेले हो क्योंकि इस अमल के दौरान किसी से बातचीत नहीं करनी अमल से पहले यह कहना है कहना क्या है या अल्लाह वज़ल मेरे ऊपर जितने भी असरात हैं अमलियात हैं इनको दूर फरमा इसके बाद अमल शुरू करें और जिस पे जादू का असर हो अमल करने के दौरान जिसम पे बोझ महसूस करेगा अगर किसी के ऊपर अमलियात के मामला होंगे जादू का असर होगा तो वो अपने ऊपर ना बोझ महसूस करेगा इसके परेशान होने की ज़रूरत नहीं है वो ख़त्म हो जाएगा इन शजल तो यकम वहर्रमर्रराम को जहर की नमाज़ के बाद अलहदगी में किसी जगह पे बैठ के कमरे में जहाँ बस आप हो अपने रब के साथ यानी कि आपने अपनी मुनाजात करनी है जो पढ़ना पढ़ाना है वो करना है और पढ़ने से पहले ये ज़रूर कह लेना यजल मेरे ऊपर जितने भी असरात हैं इनको दूर फरमा दे उम्मीद है इन श्लाजल असरात हैं अमलियात के मामलत हैं अल्लाह पाक इनसे हिफाज़त फ़रमाएगा तो अगर आपको ये बेहतर लगा हो तो इसको अमल कीजिए बल्कि दूसरों तक भी पहुँचाइए इन शह आज़ाजल अगर किसी का फ़ायदा हो गया तो आपके लिए भी सबका जारिया होगा अल्लाह पाक हमें अमल की तोफ़ी तता फरमाए हम सब को परेशानियों मुसीबतों तंगियों बीमारियों से निजातता फ़रमाए आमीन बिजाबीम सल्ला वसम